ग्रामीणों की समस्या को लेकर मोर्चा ने दिया ज्ञापन। खनन से भरी भारी वाहनों के आवाजाही पर की रोक लगाने की मांग। विकास नगर जनसंघर्ष मोर्चा कार्यकर्ताओं ने मोर्चा अध्यक्ष एवं जीएमबीएम के पूर्व उपाध्यक्ष रघुनाथ सिंह नेगी के नेतृत्व में पुल नंबर 1 डॉक्टरगंज विकास नगर के ग्रामीणों को खनिज से भरे वाहनों की आवाजाही से हो रही परेशानी को दूर करने एवं ध्वस्त हो चुकी सड़कों का निर्माण तथा आबादी क्षेत्र से वाहनों के आवागमन हेतु सेलर मार्ग से इन वाहनों को वैकल्पिक रास्ता इस्तेमाल करने के मामले को लेकर उप जिलाधिकारी विकास नगर विनोद कुमार का घेराव कर समस्या से निजात दिलाने की मांग की। उप जिलाधिकारी ने तत्काल संबंधित अधिकारियों को कार्रवाई के निर्देश दिए। नेगी ने कहा कि दिन रात खनिज से भरे वाहनों ने लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। सड़क गड्ढों में तब्दील हो गई है। लोगों का घर से निकलना, बच्चों को स्कूल भेजना तक दुभर हो गया है। कई माह से दुकानों के शटर तक नहीं खोल पाए हैं। इस मौके पर मोर्चा महासचिव आकाश पवार, विजयराम शर्मा, दिलबाग सिंह, सरदार सिंह चौहान, कपिल महिपाल सिंह रावत, कुंवर सिंह राणा, अनुपम कपिल, सलीम मुजव्विर रहमान, फतेह सिंह राणा, देवी दयाल शर्मा, पूरन सिंह राघव, अशोक चंदोक, मोहम्मद असद, डॉक्टर अविनाश बर्मन, अतर सिंह तोमर, नानक सिंह, डीआर जोशी, अकरम सलमानी, मालती देवी, गोविंद सिंह नेगी, गुरुचरण सिंह, राम सिंह तोमर आदि समस्त ग्रामीण मौजूद रहे। जो ये नवाबगढ़ है, डॉक्टरगंज पुल नंबर 1 है, वहाँ के ग्रामीणों की बहुत ज़्यादा समस्या है। और हो क्या रहा है कि जो अवैध खनन और ये खनन जो भी वैध है, चाहे पूरी रात दिन वो चलते हैं, जिससे पूरी की पूरी सड़क पर क्षतिग्रस्त हो गई। यहाँ तक कि लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो गया, बच्चों को स्कूल छोड़ना इतना दुभर हो गया कि आप कुछ कह नहीं सकते। अभी हमने उसका तमाम हमारे ग्रामवासियों ने भी निरीक्षण किया था पूरा का पूरा, जब हमने देखा हुआ। इसके लिए एक तो सबसे पहली बात यह है, हमने जो आज मांग की है उप जिलाधिकारी विकास नगर के माध्यम से कि एक तो उसका जो सड़क टूटी हुई है उसका निर्माण की दिशा में उपराकलन वगैरह जल्दी से जल्दी बने। दूसरा जो खनन का जो ये आवाजाही है, दूसरा इसका एक वैकल्पिक मार्ग है, एक वहीं पे बगल से जाती है यमुना से सीधा सेलर मार्ग है। उसके लिए हमने बोला है कि इसमें इसको चिन्हित कर लिया जाए, उसका परीक्षण कर लिया जाए और उस पर सारे के सारे जितने भी खनन के ट्रक हैं वो वहाँ से चले। दूसरा, तीसरे नंबर पे जो अवैध खनन पूरी रात को होता है, इससे सरकार को एक्सचेकर की भी बहुत भारी एक तरह से लूट है, सरकार को बहुत बड़े राजस्व की हानि हो रही। इसमें भी प्रभावी रोक लगाने के लिए हमने आज मांग की है। और इसमें एसडीएम साहब ने खुद हमने भी उनसे आग्रह किया कि एक आध दिन में वो निरीक्षण कर लें मौके पर जाकर के, जिससे उन्हें वास्तविक स्थिति का पता लगे, ग्रामीणों का जो दर्द है उससे वो अवगत हो। नेगी जी, मानसून सत्र चल रहा है, ग्रामीण लगातार परेशान हो रहे हैं। एसडीएम साहब से किस तरह की वार्तालाप हुई और क्या उन पर अवैध खनन को रोकथाम के लिए बात हुई है और किस तरह की कार्रवाई की मांग की है आपने? नहीं, 2-3 बातों में हमने कहा है उनसे। एक तो हमारा जो ये सड़क है जो क्षतिग्रस्त है उसको लेकर के उसका जल्दी प्राकलन बने। दूसरा, वो जो खनन के जो ट्रक रात दिन चलते हैं उसका वैकल्पिक मार्ग का चुनाव करें, उसका चयन करें। और तीसरा, जो अवैध खनन बहुत बड़ी तादाद में उसको रोकने के लिए, और जो हमारे पुल हैं, जो यूजेबल के पुल हैं, उनकी भी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। वो सिर्फ लाइट मोटर व्हीकल के लिए इस्तेमाल किए जाने थे, लेकिन वहाँ पर भी 20-20 टन 30-30 टन इस तरह के हैवी ट्रक चल रहे हैं, जिससे बहुत बड़ा नुकसान हो।